अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। और ये जो है ना तोते, छोटे छोटे तोतों को हम अलग कर रहे हैं, इसलिए उनके मम्मा पापा उनको मारे नहीं। हम इसमें से निकाल कर इसमें रखेंगे। इसमें हम रखेंगे, इसलिए तमाम इसमें छोटे तोते हैं। इसकी मम्मा पापा सारे तो बोली रहा है। नहीं पकड़ा, कोने में जा रहा है। माशाल्लाह से